ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀର ପୋଏମ୍ ଭିଲେଜ୍ ସଙ୍ଗର ଦ୍ୱିତୀୟ ପାର୍ଟକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ତ ଏଥିରେ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ଲିଡ଼ିନ୍ ଏବାଉଟ୍ ଦ ପୋଏଟ୍ ଆଣ୍ଡ ଏବାଉଟ୍ ଦ ପୋଏମ୍ ଆଣ୍ଡ ନୋଟ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଗ୍ଲୋସରୀ, ତା'ର ଡିଫିକଲ୍ଟ ୱାର୍ଡ଼ସର ମିନିଂ ଏବଂ ବାକ୍ୟର ଅର୍ଥ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି ବନ୍ଧୁଗଣ, ଆରମ୍ଭ କରିବା ଫାଷ୍ଟ ଲିଡ଼ିନ୍ରୁ। ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟସ୍ମାନଙ୍କୁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ, ସେମାନେ ବହି ଆଉ ଖାତା ଧରିକି ବସନ୍ତୁ, କାରଣ ଯାହା ଯାହା ହେଡ଼ିଙ୍ଗ ଅନୁସାରେ ଆଲୋଚନା ହେଉଛି ତାହା ତାହା ସେମାନେ ବହିରୁ ଦେଖିବେ ଏବଂ ଡିଫିକଲ୍ଟ ୱାର୍ଡ଼ର ମିନିଂକୁ ଭଲ ଭାବରେ ବୁଝିଆଯିବ। ଉଦାହରଣ ସହ ତାକୁ ଖାତାରେ ମିନିଂ ଟିପି ରଖିବେ ଆଉ ଭଲ କରି ଶୁଣିବେ, ବେଳେବେଳେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଡାଉନଲୋଡ଼ କରି ରଖିବେ, ପରେ ଏହାକୁ ଶୁଣିପାରିବେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଆଲୋଚନା କରିବା ଲିଡ଼େନ୍। ମ୍ୟାରେଜ୍ ଇଜ୍ ଆନ୍ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଇଭେଣ୍ଟ ଇନ୍ ଏ ପର୍ସନ୍ସ ଲାଇଫ୍। ମ୍ୟାରେଜ୍ ବୋଲେ ବିବାହ, ଇଜ୍ ବୋଲେ ଅଟେ, ଆନ୍ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ବୋଲେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ, ଇଭେଣ୍ଟ ବୋଲେ ଘଟଣା, ପର୍ସନ୍ ବୋଲେ ବ୍ୟକ୍ତି, ଲାଇଫ୍ ମାନେ ଜୀବନ। ତ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତିର ଜୀବନରେ ବିବାହ ହେଉଛି ଏକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଘଟଣା। ପ୍ୟାରେଣ୍ଟସ୍ ୱାଣ୍ଟ ଟୁ ସି ଦ ଚିଲଡ୍ରେନ୍ ହ୍ୟାପିଲି ମ୍ୟାରିଡ୍ ଆଣ୍ଡ ସେଟଲ୍ଡ। ତ ପ୍ୟାରେଣ୍ଟସ୍ ବୋଲେ ପିତାମାତା ୱାଣ୍ଟ ଚାହାନ୍ତି ବା ଇଚ୍ଛା ପ୍ରକାଶ କରନ୍ତି ଯେ ଟୁ ସି ଦେୟାର ଚିଲଡ୍ରେନ୍, ସେମାନଙ୍କର ପିଲାମାନେ, ଦେୟାର ସେମାନଙ୍କର ଚିଲଡ୍ରେନ୍, ଚାଇଲ୍ଡର ପ୍ଲୁରାଲ୍ ହେଲା ଚିଲଡ୍ରେନ୍, ଚାଇଲ୍ଡ ଏକବଚନ, ଚିଲଡ୍ରେନ୍ ବହୁବଚନ। ତ ସେମାନଙ୍କର ପିଲାମାନେ କିପରି ହ୍ୟାପିଲି ଖୁସିରେ ମ୍ୟାରେଡ୍, ବିବାହ ଜୀବନ କଟାନ୍ତୁ ଆଣ୍ଡ ସେଟଲ୍ ମାନେ ବ୍ୟବସ୍ଥିତ ହୁଅନ୍ତୁ, ବୋଲେ ପିତାମାତାମାନେ ଚାହାନ୍ତି ଯେ ସେମାନଙ୍କର ସନ୍ତାନ, ସେମାନଙ୍କର ପୁଅ ଝିଅ ବିବାହ କରି ସୁଖରେ ରୁହନ୍ତୁ, ସରଳ ଭାଷାରେ କହିଲେ। ଓକେ, ତ ଇନ୍ ଦିସ୍ ପୋଏମ୍, ଏହି କବିତାରେ, ହାଉଏଭର୍, ସେ ଯାହା ହେଉ, ଏ ୟଙ୍ଗ ଗର୍ଲ, ଜଣେ ଯୁବତୀ, ଗାର୍ଲ ମାନେ ଝିଅ, ୟଙ୍ଗ ଗାର୍ଲ ମାନେ ଯୁବତୀ, ଡଜ୍ ନଟ୍ ୱିସ୍, ଇଚ୍ଛା ପ୍ରକାଶ କରୁନାହିଁ, କ'ଣ କରିବାକୁ, ଟୁ ଗେଟ୍ ମ୍ୟାରିଡ଼୍। ଗେଟ୍ ପରେ ଏଠି ମେନ୍ ଭର୍ବ ପାଷ୍ଟ ପାର୍ଟିସିପେଟ୍ ଫର୍ମ ହେଇଛି, ଗେଟ୍ ମ୍ୟାରିଡ଼୍ ମାନେ ବିବାହ କରିବା, ମ୍ୟାରିର ପାଷ୍ଟ ପାର୍ଟିସିପେଟ୍ ଫର୍ମ ହେଇଛି ମ୍ୟାରିଡ଼୍, ମ୍ୟାରି, ମ୍ୟାରିଡ଼୍, ମ୍ୟାରିଡ଼୍, ଏମ୍ ଏ ଆର୍ ଆର୍ ୱାଇ, ମ୍ୟାରି ଭର୍ବ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟେନ୍ସରେ ୱାଇ କଟିକିରି ଆଇ ଇ ଡି ହେଲା, ମ୍ୟାରେଡ଼୍। ଓକେ, ମ୍ୟାରି, ମ୍ୟାରେଡ଼୍, ମ୍ୟାରେଡ଼୍, ତ ବିବାହ କରିବାକୁ ଇଚ୍ଛା ପ୍ରକାଶ କରୁ ନାହିଁ। ଓକେ, ରିଡ୍ ଦ ପୋଏମ୍, କବିତାଟିକୁ ପଢ଼ିବା, ଟୁ ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍, ବୋଲେ ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍ ମାନେ ଏଠି ଫ୍ରାଜାଲ୍ ଭର୍ବ ଏଇଟା ଗୋଟେ, ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍, ଫାଇଣ୍ଡ ମାନେ ଖୋଜିବା, ସର୍ଚ୍ଚ ଯାହାର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଖୋଜିବା ବା ଅନ୍ୱେଷଣ କରିବା, ଆଉଟ୍ ମାନେ ବାହାରେ, କ'ଣ ବାହାରେ ଖୋଜିବା ନୁହଁ, ତ ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍ ମାନେ ଏଠି ହେଉଛି ଖୋଜିକି ବାହାର କରିବା ଯେ କାରଣଟା କ'ଣ, ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍ ଫାଇ, କାହିଁକି ଦ ଗର୍ଲ, ଝିଅଟି ଟେକ୍ସ, ନେଉଛି ସଚ୍ ଏ ଡିସିସନ୍, ସଚ୍ ମାନେ ଏପରି, ଡିସିସନ୍ ବୋଲେ ନିଷ୍ପତ୍ତି। ତ ଆମେ କବିତାଟି ପଢ଼ିଲେ ଆମେ ଏଇଥିରୁ ପାଇପାରିବା ଯେ କବିତାଟି ପଢ଼ିବା ପରେ ଯେ ଝିଅଟି ଏଭଳି ନିଷ୍ପତ୍ତି କାହିଁକି ନେଉଛି, ଯେ କାହିଁକି ବିବାହ ତା'ର ସ୍ଥିର ହୋଇଯାଇଛି, ବର ଆସୁଛି କିନ୍ତୁ ଇଏ ବିବାହ କରିବାକୁ ଇଚ୍ଛା ପ୍ରକାଶ କରୁନାହିଁ, ନ କରିକି ଘର ଛାଡ଼ି ଚାଲିଯିବାକୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଉଛି। ଓକେ, ତ ଇଏ ଥିଲା ଲିଡ଼ିନ୍ ଏରେ। ତାପରେ ଆମେ ଦେଖିବା ସି ଟେକ୍ସଟ ନେକ୍ସଟ ଏପିସୋଡ଼ରେ, ଦେଖିବା ଡି, ଦେଖିବା ଏବାଉଟ୍ ଦ ପୋଏଟ୍। ଓକେ, କବିଙ୍କ ବିଷୟରେ କିଛି ଆଲୋଚନା କରିବା। କବି ହେଉଛନ୍ତି ଆମର ସରୋଜିନୀ ନାଇଡ଼ୁ, ଯିଏକି ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ 1889 ଏବଂ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିଥିଲେ 1949। ତ ଏଇଠି ବ୍ରାକେଟ୍ରେ ଲେଖା ହେଇଛି 1879 ହାଇପେନ୍ ଦିଆହେଲା 1949, ବୋଲେ 1889 ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ ଏବଂ 1949 ସେ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିଥିଲେ। ତ ସରୋଜିନୀ ନାଇଡ଼ୁ ୱାଜ୍ ଏ ଚାଇଲ୍ଡ ପ୍ରୋଡିଜି। ଓକେ, ତ ଚାଇଲ୍ଡ ପ୍ରୋଡିଜି ବୋଲେ କ'ଣ, ଓନ୍ର ଚାଇଲ୍ଡ, ଯାହାକୁ ଆମେ କହିବା ବିସ୍ମୟ ବାଳିକା, ସେ ଜଣେ ଥିଲେ ବୋଲେ, ଏବେ ଆମେ ଭାରତର ଯେମିତି ବିସ୍ମୟ ବାଳକ ବା ଗୁଗୁଲ୍ ବୟ ଯାହା କୁହାଯାଉଛି, କାହା କୁହାଯାଉଛି କହିଲେ ସାଧାରଣ ଜ୍ଞାନ କୁହନ୍ତୁ, ଭାରତର ଗୁଗୁଲ୍ ବୟ ଏବେ କାହା କୁହାଯାଉଛି, କୌଟିଲ୍ୟ ପଣ୍ଡିତ, ଠିକ୍ ଅଛି, ଭାରତର ଗୁଗୁଲ୍ ବୟ, ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ସର୍ଚ୍ଚ ମାରିକି ଆମେ ଦେଖିପାରିବେ, ସେ ଗୁଗୁଲ୍ ଭଳିଆ ଯାହା ତାକୁ ପ୍ରଶ୍ନ କରିବ, ଭାରତ ଆମ ପୃଥିବୀ ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ ଯେକୌଣସି ପ୍ରଶ୍ନ ତାକୁ କରିବ, ଫଟାଫଟ ଉତ୍ତର ଦେଉଛି ସେ ଛୋଟ ପିଲାଟି, ସର୍ଚ୍ଚ ମାରିକି ଦେଖନ୍ତୁ, ନିଜେ ବି କାବା ହେଇଯିବେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଇଏ ଜଣେ ଥିଲେ ସରୋଜିନୀ ନାଇଡ଼ୁ, ଚାଇଲ୍ଡ ପ୍ରୋଡିଜି, ସେ ଜଣେ ବିସ୍ମୟ ବାଳିକା ଥିଲେ, ଅସାଧାରଣ ଗୁଣ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଦେଖାଦେଇଥିଲା ପିଲାବେଳୁ,
ओके आउ कौन थिले तांको विषय आमे आलोचना जेतु करूछे तांकर गुणावली बोले ये गोटे आजेक्टिव कह जा पार जहाँ विषय आम किसी गुण प्रकाश करथाउ गुण को इंग्राजी व्याकरण आम आजेक्टिव विशेषण बोली कह जाए तो गोटे गोटे विशेषण आम आलोचना करूचे सरोजिनी नायडू वाज ए चाइल्ड प्रोडिगी सरोजिनी नायडू वाज ए फ्रीडम फाइटर सरोजिनी नायडू वाज ए पोएट बोले से थिले फ्रीडम फाइटर बोले स्वाधीनता संग्रामी भारत स्वाधीनता लाभ करने जो से समय किसी कहीं अनेक शिक्षित लोक आग को आगे आसते चाकरी छाड़ी कर्मधंदा छाड़ी स्टूडेंट्स मैंने छात्र छात्री मैंने कॉलेज छाड़ी पाठपढ़ा छाड़ी सामिल होते स्वाधीनता संग्राम स्वाधीन आमको स्वाधीनता आमको एत सहजे मिलना तेणु से समय से जन स्वाधीनता संग्रामी थे पोएट बोले कवि थे से कविता लिखुले तत्सहित ओके सी वाज बॉर्न बॉर्न है जन्मग्रहण करवा बॉर्न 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 पास्ट पार्टिसिपल प्रेजेंट पास्ट पास्ट पार्टिसिपल समान तो से जन्मग्रहण करते इन हैदराबाद हैदराबाद आम जानी आंध्र प्रदेश राजधानी थिला ऑन फेब्रुआरी 13, 1879 फेब्रुआरी 13 तारीख 1879 से हैदराबाद शहर जन्मग्रहण करते सी वाज ए प्रोलिफिक राइटर व्हाट इज प्रोलिफिक प्रोलिफिक कौन बोले क्रिएटिव जहाँ आम आईपर जे परीक्षार गोटे सिनोनिम आसे बोले समचारित तो ओडियार कहले समचारित तो शब्द सरी से ना समचारित तो शब्द नुह एका अर्थ समानार्थक शब्द समचारित शब्द अलग समानार्थक शब्द बोले एका अर्थ प्रकाश करथुवा शब्द सेटा राइमिंग वर्ड्स समचारित शब्द है राइमिंग वर्ड्स दिस इज सिमिलर वर्ड्स एटा तो क्रिएटिव राइटर बोले सृजनशील सृष्टि माने निजे कॉपी न करी कहार गीत को निजे सृष्टि करिबा एवं से जो सृष्टि करिबा गीत ताधरे किछि मेसेज थिबो एवं जोटा कि सोसाइटी बा समाज को आधार करी से कविता लिखा है समाज रे ये घटना घटुची रियलिस्टिक अर्थात वास्तव थिबो किछि कहानी भाया कल्पनात्मक नुह ओके बुझेला तो से जन सृजनशील लेखिका थिले एवं समाज रे से समय जहाँ चलता से समय जहाँ घटुला ताकू आधार कर कविता लिखुले सी गेव अप हर लिटरेरी कैरियर टू जॉइन द फ्रीडम स्ट्रगल लेड बाय महात्मा गांधी सी गेव अप अनदर फ्रेजल वर्ब आउ गोटे फ्रेजल वर्ब गिव र पास्ट टेंस है गेव गिव अप माने परित्याग करवा परित्याग कर मैंने कौन स्थान छाड़ी चल जावा नुह दैट इज लिव एटा से सेन्स आसुनि एटा माने कौनसी अभ्यासगत भाव में करुवा कार्य छाड़ा बोले से जो कविता लिखी आसते से कविता लिखा कार्य से बंद कर कौन करते लिटरेरी क्यारिअर तर ये जो सृजनशील क्यारिअर बोले से कविता लिखुले से जो समय दौले से समय को कविता लिखापी जो समय दौले बंद कर समय को दे कौटी भारत स्वाधीनतापाई टू जॉइन द फ्रीडम स्ट्रगल तो स्वाधीनता पाई जो आंदोलन चली भारत से समय का द्वारा लेड बाय लेड हूँ लीड रो पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म एटी यूज कराई लीड लेड लेड लीड माने आगे नवा भर तो जहाँ आगुआ नेता थे किए महात्मा गांधी अर्थात जो आंदोलन नेतृत्व नौ थे महात्मा गांधी तो महात्मा गांधी नेतृत्व होता जो स्वाधीनता आंदोलन से जोग देते सरोजिनी नायडू ए बुझेगा ओके तो सी वाज से आउ कौन थे विषय में आलोचना करे सी वाज द फर्स्ट इंडियन वोमेन से प्रथम भारतीय महिला थे कौथे टू बिकम द प्रेसिडेंट ऑफ द इंडियन नेशनल कांग्रेस इंडियन नेशनल कांग्रेस भारतीय जातीय कांग्रेस थिला से समय रे भारतर एकमात्र कौन राजनैतिक दल ओके सेटा मुख्यतः तैयारी करा जाय थिला एही उद्देश्य रे जे भारत को स्वाधीनता किपरि प्रदान करिवो सेति पई लड़िबा त
तो तार मुख्य लक्ष्य होता से समय रे, तो भारतीय जातीय कांग्रेस जो भारत एकमात्र राजनैतिक दल था से समय रे, तो तार कौन थे प्रेसिडेंट से होते सभापति कह गर्वर कथा नुह अर्थात सारा भारत को प्रतिनिधित्व करवा एंड आ कौन थे द फर्स्ट वुमेन प्रथम महिला टू बिकम द गवर्नर ऑफ उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश आम जाने आम भारत गोटे राज्य तार से गवर्नर थे बोले से समय गवर्नर बोले बहुत पावर से गवर्नर को राज्यपाल जहाँ आम कौच ओके सी वाज पॉपुलरली नोन सुनिबा पॉपुलर रु हला पॉपुलर एलवाई लगला पॉपुलरली पॉपुलर बोले लोकप्रिय बोले लोक मानक मध्ये जनाशुणा लोकप्रिय किए जने व्यक्ति तार निजर किसी विशेष गुण पई से लोक मानक मध्ये जनाशुणा होता है भले मन कर किए से भल रका झाड़ी पारुछि हला सी अंचल आम अंचल लोकप्रिय हो रका रही से लोक पाक दौड़ हे बाबू रका टी झाड़ी दिल देन नोन नो रस पार्टिसिपल है नोन नो न्यू नोन नो मैंने जानवा अर्थात पॉपुलरली लोन माने बहुत लोक मैंने बहुत लोक जानी अर्थात बहुत लोकों मध्य से जनाशुना थे ओके तो सी वाज पॉपुलरली नोन एज द नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भारतर बुलबुल बोले उपाधि प्रदान करा जाइथिला भारतर बुलबुल बुलबुल हूँ एक पक्षी छोट पक्षी जी कि सुंदर भाव गीत गाई थाए तो ये तो कवि थे ना कि तेणु अर्थात गीत आम मान समस्त आकर्षित करें गीत जदि भल भाव गान करा जाए तो आमको आकर्षित करें आमको ये भाव में आकर्षित करें आमको घोषा को पड़े ना यू रियलाइज इट तुम यह अनुभव कर जे जो गीत आमको भल लगे अर्थात तार रिदिम ठीक भाव ताल गति सहित बुला जाए थाए स्वर सह तेबे ता आम मन हृदय को छुई नहीं थाए एवं ता ऑटोमेटिक मन रही जाए थाए एवं ता मन मन आम गाई था आम किए कही न था आम कहते सो मट गाई था पार्टी की पलाई थाए से गीत यू तुम यहाँ अनुभव निश्चय आनी थो ये ओके ना कि से तो गीत गाते तेनालीर जो गीत और जो भाषण एत लोक मान हृदय को छुई जे उपाधि दि जाइला भारतर बुलबुल ओके द पोएम विलेज सॉन्ग ये कविताटी आम आलोचना करुचे विलेज सॉन्ग अपीयर इन हर बुक लिटिल ए सॉरी इन हर बुक टाइटल द गोल्डन थ्रेशहोल्ड फर्स्ट पब्लिश्ड बाय डोडो प्रेस लंडन 1995 ताले कविता द पोएम विलेज सॉन्ग अपीयर देखा देखा अपीयर रो पास्ट टेंस से अपीयर देखा देखा इन हर बुक तांकर बही कौतरे जार टाइटल बोले संज्ञा बोले से जो कविता संग्रह गोटे बही पुस्तक लिखी थे जार जो बहर नाँ थी जो बहर टाइटल थी कौन द गोल्डन थ्रेशहोल्ड ये जो कविता संग्रह बही बोले आधे अनेक कविता थी कविता संग्रह बोले कहा जाए गोटे कविता बही जारे जो थे अनेक कविता था ठीक अच्छे तो ये कविता बहर नाँ थी द गोल्डन थ्रेशहोल्ड जोटा कि फर्स्ट पब्लिश्ड प्रथमे पब्लिश होता बोले बही छपा होता कौटी बाय डोडो प्रेस लंडन ए बहटा लंडन में छपा होता लंडन कौटी इंग्लैंड आम देश ना के छपा होता 1905 तो 1905 डोडो प्रेस लंडन में यो पुस्तक जार ना हूँ गोल्डन थ्रेशहोल्ड यही पुस्तक छपा होता और पुस्तक ये आम विलेज सॉन्ग कविताटी अच्छे ओके ताले ये थी आमर डी अबाउट द पोएट बर्तमान आलोचना करवा ई अबाउट द पोएम इंडिया हैज अ लॉन्ग ट्रेडिशन ऑफ फोक पोएट्री व्हिच हैज लार्जली बीन ओरल इट टिल्स सॉरी तो गोटे गोटे सेंटेंस आलोचना करवा इंडिया भारत हाज अच्छी भारत अच्छी लॉन्ग ट्रेडिशन लॉन्ग माने लंबा दीर्घ ट्रेडिशन बोले प्रथा तो भारत अनेक जिनस प्रथा आकार चलती प्रथा बोले जो
ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଗୋଷ୍ଠୀ ମଧ୍ୟରେ ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟ ବହୁଦିନ ଧରି ହେଇଆସୁଛି ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମେ ପ୍ରଥା ବୋଲି ତାକୁ କହିଥାଉ। ଯେମିତି ଆମର ବିବାହ ମାନଙ୍କରେ କେଉଁଠି ଦେଖାଯାଏ ଯେ କନ୍ୟା ଯାଇଥାନ୍ତି ବର ପାଖ, ବର ଘରୁ ସେଠି ବିବାହ ହେଇଥାଏ, ବା ବର ଯେତେବେଳେ ରୋଷଣୀ ହୁଏ ବରଙ୍କୁ ଶ୍ୱଶୁର ଇତ୍ୟାଦି ମାନେ ଟେକି ଟେକି ତାଙ୍କୁ ନେଇଥାନ୍ତି, ଚାଲିକି ଯାଇନଥାଏ। ଏଇ ଯେଉଁ ଏଇଭଳିଆ ଗୋଟେ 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 ପ୍ରଥାର ଉଦାହରଣ ଦେଉଛି। ବା ପର୍ବପର୍ବାଣୀମାନଙ୍କର ଆସିଲେ ଆମେ କ'ଣ କରିଥାଉ ନା ଗୋବରରେ ଲିପିଥାଉ, ଚିତା ପକାଇଥାଉ ଇତ୍ୟାଦି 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 ମାନ। ତ ଏଇଭଳି ଭାବରେ ପାରମ୍ପରିକ ପ୍ରଥା ଆମ ଦେଶରେ ବହୁତ ଦିନ ଧରି ଅଛି। ଆଉ କ'ଣ ଅଛି, ଲଙ୍ଗ ଟ୍ରାଡିସନ୍ ଅଫ୍ ଫକ୍ ପୋଏଟ୍ରି। ଫକ୍ ପୋଏଟ୍ରି, ପୋଏଟ୍ରି ମାନେ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଗୀତ। ଫକ୍ ପୋଏଟ୍ରି ବୋଲେ ଲୋକଗୀତ, ଲୋକଗୀତ ବୋଲେ ଯେଉଁଟା ଲୋକଙ୍କ ମୁହଁରେ ଶୁଣିବାକୁ ମିଳିଥାଏ। ଆମେ ସେ ସମୟରେ ଏତେ ମାନେ କ'ଣ ଆଣ୍ଡ୍ରଏଡ଼୍ ସେଟ୍ରେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ବହି ଅଡ଼ିଓ MP3 ପ୍ଲେୟାର୍ ଏତେ ନଥିଲା। ତ ଲୋକମାନେ ଗୀତ ଗାଉଥିଲେ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ କ'ଣ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ପାରମ୍ପରିକ ପର୍ବପର୍ବାଣୀ ବା କିଛି ସାମାଜିକ ଘଟଣା, ଯେତେ ଯଥା ଆମେ କହିବା ବିବାହ ହଉ ବା ଛୋଟ ପିଲାକୁ ଶୁଆଇବା ପାଇଁ ହଉ ବା ଲୋକଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହେଇଗଲା ହଉ, ସେ ସମୟରେ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ଗୀତମାନ ଗାନ କରାଯାଏ। ଚକୁଳିଆ ପଣ୍ଡା ହଉ, ଚକୁଳିଆ ପଣ୍ଡା ବା ଜାନୁଘଣ୍ଟିଆ ଇତ୍ୟାଦି ମାନେ ଯେଉଁ ଗାଁକୁ ଆସନ୍ତି ସବୁ ବୁଲି ବୁଲି ଗୀତ ଗାଆନ୍ତି ଏବଂ ଭିକ ମାଗିଥାନ୍ତି, ଯାହା ଦ୍ୱାରେ ଯାହା ମିଳିଲା ତାକୁ ନେଇକିରି ସଂଗ୍ରହ କରି ଯାଇଥାନ୍ତି। ବା ଆମର ବୟସ୍କ ଲୋକମାନେ ଏମିତି ମଧ୍ୟ ଗୀତ ଗାଇଥାନ୍ତି ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ପରିସ୍ଥିତିରେ। ଆମେ ଯେଉଁ କହିଲେ ଜନ୍ମ ହଉ, ମୃତ୍ୟୁ ହଉ, ବିବାହ ହଉ, ଭଲ କିଛି କାର୍ଯ୍ୟ ହଉ, ଏ ସମୟରେ କିଛି କିଛି ଗୀତ ଗାଇଥାନ୍ତି। ଆମେ ଆଗକୁ ଆଲୋଚନା କରିବା ଗୀତ ଗାଇବା ମଧ୍ୟ, ତେଣୁ ଧୈର୍ଯ୍ୟର ସହ ଶୁଣିବା ଆଗକୁ। ତ ଏଭଳି ଲୋକଗୀତ ହେଉଛି ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାରତରେ ବିଭିନ୍ନ ଅଞ୍ଚଳରେ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ଲୋକଗୀତ ଶୁଣିବାକୁ ମିଳିଥାଏ। ହ୍ୱିଚ୍ ହାଜ୍ ଲାର୍ଜଲି ବିନ୍ ଓରାଲ୍, ହ୍ୱିଚ୍ ଯାହାକି ହାଜ୍ ଲାର୍ଜଲି ହାଜ୍ ବିନ୍ ବୋଲେ ହୋଇଅଛି, ଲାର୍ଜଲି ଓରାଲ୍, ଓରାଲ୍ ମାନେ ମୌଖିକ, ମାନେ ମୁହଁରୁ ଯେଉଁଟା ଶୁଣିବାକୁ ମିଳିଥାଏ। ନୋ ଅଡ଼ିଓ ପ୍ଲେୟାର୍, ନୋ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍, ନୋ Gaana.com। ଓକେ, ଏବେ ଶୁଣିବାକୁ ମିଳିଲଣି, ସବୁ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ହୋଇଗଲେଣି, ସେଇଭଳି ତ ଅନ୍ୟମାନେ ଗାଉଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ସେ ସମୟରେ ଲୋକଙ୍କ ମୁହଁରୁ ଶୁଣିବାକୁ ମିଳୁଥିଲା। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ, ଇଟ୍ ଡିଲ୍ସ ୱିଥ୍ କଷ୍ଟମ୍ସ, ବିଲିଫ୍ସ, ଟ୍ରାଡିସନ୍ସ, ସୁପରଷ୍ଟିସନ୍ସ, ସିମ୍ପଲ୍ ଜୟଜ୍ ଆଣ୍ଡ୍ ସୋଲ୍ସ ଅଫ୍ ପିପଲ୍, ପର୍ଟିକୁଲାର୍ଲି ଦୋଜ୍ ଲିଭିଂ ଇନ୍ ଏ ରୁରାଲ୍ ସେଟିଂ। ତାହେଲେ ଦେଖିବା, ଇଟ୍ ଡିଲ୍ସ ୱିଥ୍, ଇଟ୍ ମାନେ ଏଠି ବୁଝାଉଛି ଏଇ ଯେଉଁ ଲୋକଗୀତ ଫକ୍ ପୋଏଟ୍ରି, ଏହା ସମ୍ପୃକ୍ତ ଥିଲା, ମାନେ ଏହି ଗୀତରେ ସ୍ଥାନ ପାଇଥିଲା। କ'ଣ କ'ଣ ସ୍ଥାନ ପାଇଥିଲା? କଷ୍ଟମ୍ସ, ଆମର ପ୍ରଥା, ହିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର କ'ଣ ପ୍ରଥା, ମୁସଲମାନଙ୍କ କ'ଣ ପ୍ରଥା, ହିନ୍ଦୁମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଯେଉଁ ବିଭିନ୍ନ ସବୁ କାଷ୍ଟ, ସବକାଷ୍ଟ, ଜାତି, ଉପଜାତିରୁ ଅଛନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ମଧ୍ୟ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ପ୍ରଥା ଅଛି। ହେଇକି ସମ୍ବଲପୁରରେ ଗୋଟେ ପ୍ରଥା, କଳାହାଣ୍ଡିରେ ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରଥା, କୋରାପୁଟରେ ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରଥା, ନାଇକି ବିଭିନ୍ନ ଅଞ୍ଚଳରେ ବିଭିନ୍ନ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ପ୍ରଥା, ସବୁ କଷ୍ଟମ୍ମାନ ଅଛି। ବିଲିଫ୍ସ ମାନେ ବିଶ୍ୱାସ, ଯେମିତି ଆମକୁ ମନେକର ବିଶ୍ୱାସ ଅଛି ଯେ ତୁଳସୀ ଗଛରେ ଜଳ ପ୍ରଦାନ କଲେ ଆମର ଭଲ ହୋଇଥାଏ, ତୁଳସୀ ମୂଳେ ଘିଅ ଦୀପ ଜାଳିଲେ ପରିବାରର କଲ୍ୟାଣ ହୋଇଥାଏ, ଆମର ବିଶ୍ୱାସ। ଟ୍ରାଡିସନ୍ ବୋଲେ ପରମ୍ପରାଗତ ଭାବରେ ହୋଇଆସୁଥିବା ଘଟଣା, ଯେମିତି ଆମର ହିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ଶବ ଦାହ କରାଯାଇଥାଏ, ଶବକୁ ପୋଡ଼ା ଯାଇଥାଏ ମରିଗଲା ପରେ, ହୋଇକି ସୁପରଷ୍ଟିସନ୍ସ, ଅନ୍ଧବିଶ୍ୱାସ, ବିଲେଇ ଆଗରେ ରାସ୍ତା କାଟିଦେଲେ ଏ ଅମଙ୍ଗଳରେ ଯାହାନିରେ ରହି ଯାହା ରହି ଯାହା। ଓକେ, ତ ଏଭଳି ଭାବରେ ଅନ୍ଧବିଶ୍ୱାସ, ସିମ୍ପଲ୍ ଜଏଜ୍, ସରଳ ଜୀବନର ଆନନ୍ଦ, ପୁଅର ବାହାଘର ହେଲା କି ପୁଅର ଜନ୍ମଦିନ ହେଲା, ତ ଏଇ ଯେଉଁ ଆନନ୍ଦ ସମୟ, ଏଇ ସମୟ ଆଣ୍ଡ ସରୋଜ ଅଫ୍ ପିପୁଲ, ଏବଂ ଲୋକମାନଙ୍କର ଦୁଃଖ ସମୟ, ଯେମିତି ମୃତ୍ୟୁ ହେଇଗଲା କାହାର, ତ ଏଇଭଳି ସବୁ ଘଟଣାମାନ ସ୍ଥାନ ପାଇଥାଏ କେଉଁଥିରେ, ଏଇ ଯେଉଁ ଲୋକଗୀତରେ। ପର୍ଟିକୁଲାର୍ଲି ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଭାବରେ ଦୋଜ୍, ସେହିମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ, ଲିଭିଂ ଯେଉଁମାନେ ବାସ କରନ୍ତି ଇନ୍ ଏ ରୁରାଲ୍ ସେଟିଂ, ରୁରାଲ୍ ସେଟିଂ ବୋଲେ ଗ୍ରାମ୍ୟ ଅଞ୍ଚଳରେ, ଗାଁମାନଙ୍କରେ ବା ଗ୍ରାମ୍ୟ ପରିବେଶରେ, ଦିଜ୍ ଆର୍ ଟ୍ରିଟେଡ୍ ୱିଥ୍ ଡାଇରେକ୍ଟନେସ୍ ଆଣ୍ଡ ସିମ୍ପ୍ଲିସିଟି। ତାହେଲେ ଏଗୁଡ଼ିକ ବୋଲେ ଏଇ ଯେଉଁ ଗୀତଗୁଡ଼ିକ
ट्रिटेड विथ बोले परिपूर्ण होती प्रकाश करते गीत मैंने प्रकाश करते डायरेक्टनेस एंड सिंप्लीसीटी डायरेक्टनेस मान सीधासख भाव कथा प्रकाश करते जथा जदि आम गोटे आलोचना करवा ठीक अच्छे आम गीत आलोचना करूचे गोटे चकुला पंडा गीत है केते जन्म परे मालो नर जन्म पाई दान धर्म रे मन हुणा कर नाही कुंभी पाक महा दुख नरक जंत्रणा नास्तिक हेले पाइबो जमर गंजणा मालो जमर गंजणा जदि आम एटा आलोचना करवा ताले देखो सीधा कथा केम कहौ चादरे केते जन्म परे मालो नर जन्म पाई बोले बहुत जन्म परे तू मनुष्य जन्म पाइछु दान धर्म रे मन उणा करो नाही तो दान करिबा पाई धर्म करिबा पाई मन को उणा कर मन को कमे देनी ता माने तू दान कर आउ धर्म अर्जन कर दान करी नचेत कौन हबो ना कुंभी पाक महा दुख नरक जंत्रणा नास्तिक हेले पाइबो जमर गंजणा हा जमर गंजणा जदि नास्तिक हबु दान धर्म करिबु नाही दया धर्म करिबु नाही तेबे जम जंत्रणा जमर गंजणा जमर कष्ट पाइबु नरक को जीवु नले एटी थाई मध्ये रोग रे सडिबु विभिन्न प्रकार नले एक्सीडेंट हे जीवु अपंग हे जीवु विभिन्न प्रकार नरक जंत्रणा एटी पाइबु नले नरक गले पाइबु ठीक अछि सीधा कथा सिद्धि बात ताले एभली भाव से सीधासख सरल एवं सीधासख तथ्य प्रदान करा जाए था यह लोकगीत मध्यम फोक पोएट्री एम साट बोले लक्ष्य ये कवितार लक्ष्य थाए कौन प्रेजेंटिंग उपस्थापन करवा कलेक्टिव लाइफ सामूहिक जीवन सामूहिक जीवन उपर मनकर आम कह चकुला मुंडा गीत सामूहिक समस्त केमती उन्नति हे तापर के कहते अरे दंड दुआरे बस न माखीब तेल गुरु गुरु जन संगे हेब नाही गेल आरे हेब नाही गेल दंड दुआरे बसिकी तेल केत लगे ना बोले समस्त उन्नति उपदेश आकार दि जाऊँ गुरु सहित बा गुरुजन सहित गेल थट्टा मजा इत्यादि कर ठीक अच्छे ताले यह कौन ना सामूहिक जीवन उपर उपदेश केमती समस्त मंगल हम इट वाज यूजुअली नर्चर्ड बाय वैंडरिंग मिनिस्ट्रल्स हेन्स इट वाज रिसाइटेटिव इट वाज यूजुअली साधारण नर्चर नर्चर माने प्रसारित होता नर्चर रू है नर्चर नर्चर माने प्रसारित होगा तो जिते तो से समय तो नाला ना ये मोबाइल नाला यूट्यूब नाला एमपीथ्री प्लेयर नाला रेडियो नाला तो प्रसारित होता कि लोक मुँह रू लोक मुँह को जड़े लोक वयस्क लोक मान जानते किसी गीत से मानकर अगर बंधु बांधव घर को गले तो से बाहर बाहर हो व्रतघर हो विभिन्न पर्वपाणी इत्यादि गले से जहाँ जानते से गाइले तो अन्य मैंने शुणिले शुणी मन रखिले अन्य मैंने निज निज घर जो जदि है किसी से भाई पर्वपर्णी है गाइले अन्य मन को गले एभली भाव में गोटे गाँव अन्य भाव प्रसारित है गोटे लोक मुँह अन्य लोक मुँह प्रसारित है बारंबार शुणा पर लोक मनकर बोहू आसला बाहर शाशुठू शुणिला विभिन्न प्रकार लोकगीत घरे रही रही शुणला से मैं मन रखा सी जिते शाशुगला सी गाइला ताटो बहुत शुणला एभली भाव में पारंपरिक भाव में लोक मुँह लोक मुँह को चलला आओ ठीक अच्छे ओके कौट रहा गाड़ी तार इट वाज यूजुअली नर्चर यह साधारणत प्रसारित होता बाय वैंडरिंग मिनिस्ट्रल्स बोले ये हूँ कौन गाँ गाँ बोली गीत गाँव लोकों द्वारा वंडर वंडर ओंडर दुटा भिन्न शब्द डब्ल्यू ओ एन डी ई आर ओंडर बोले आश्चर्य डब्ल्यू ए एन डी ई आर है वंडर बोले बुलवा बोले एणे तेणु बुलवा तो ये एणे तेणु बुलवा बोले कहुच्छे कौन गाँ को चकुला पंडा मैंने आसती जानुघंटी आसती आहुरी किसी बाबाजी आसती बेले बेले तो से कि भिन्न भिन्न धरण चकुला पंडा भिन्न धरण गाइले जानुघंटिया कौन अलग गाँव थे बाबाजी अलग गीत गाँव थे
ଏଭଳି ଗୀତମାନ ଗାଆନ୍ତି ତ ଏମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ସେତେବେଳେ ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାରିତ ବେଶୀ ହୋଇଥିଲା ତ ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ହେନ୍ସ ତେଣୁକରି ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ରିସାଇଟେଟିଭ୍ ରିସାଇଟ୍ରୁ ହେଲା ରିସାଇଟେଟିଭ୍ ରିସାଇଟ୍ ବୋଲେ ଆବୃତ୍ତି କରିବା ଗାଇବା ତ ଏଇଠୁ ଜ୍ଞାନଯୋଗ୍ୟ ଏସବୁ ଥିଲା ଜ୍ଞାନଯୋଗ୍ୟ ଥିଲା ବୋଲି ସେମାନେ ଗାଉଥିଲେ ଏବଂ ଗାଉଥିଲେ ବୋଲି ଅନ୍ୟମାନେ କିଛି ଶିଖୁଥିଲେ ଶୁଣିକି ମନେ ରଖୁଥିଲେ ଶିଖୁଥିଲେ ମଧ୍ୟରୁ କିଛି ଶିଖିବାର ମଧ୍ୟ ଥିଲା କିଛି ଓକେ ତ ଫୋକ୍ ଲିରିକ୍ସ ଡୋଣ୍ଟ ମେକ୍ ଏକ୍ସେସିଭ୍ ଡିମାଣ୍ଡ୍ସ ଅପନ୍ ଦ ରିଡର୍ ଆଣ୍ଡ ଦେୟାର ସିମ୍ପ୍ଲିସିଟି ଭୋକାବୁଲାରୀ ଆଣ୍ଡ ଇମାଜିନରୀ ଆର୍ ଡ୍ରନ୍ ଫ୍ରମ୍ ଆଡଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟସ୍ ଆଣ୍ଡ ସାଇଟ୍ସ ତ ଦେଖିବା ତ ଫୋକ୍ ଲିରିକ୍ସ ଏଇ ଯେଉଁ ଲୋକଗୀତମାନ ଡୋଣ୍ଟ ମେକ୍ ଏକ୍ସେସିଭ୍ ଡିମାଣ୍ଡ୍ସ ଏକ୍ସେସିଭ୍ ମାନେ ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡ ବୋଲେ ଦାବି ଓପନ୍ ବୋଲେ ଉପରେ ରିଡର୍ ବୋଲେ ରିଡ୍ରୁ ହେଲା ରିଡର୍ ଯିଏକୁ ପଢ଼ୁଥିଲା ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେତେବେଳେ ବହି ଆମେ ପଢ଼ୁଛେ ପରୀକ୍ଷାରେ ଯଦି ଆମେ ଗୀତ ପଢ଼ୁଛେ ତା ଦେହରୁ କ'ଣ ଆସୁଛି ପ୍ରଶ୍ନୋତ୍ତର ଆସୁଛି ଆଉ କ'ଣ ଆସୁଛି ସରଳାର୍ଥ ଆସୁଛି ଆଉ କ'ଣ ଆସୁଛି ଶବ୍ଦାର୍ଥ ଆସୁଛି ଆଉ କ'ଣ ଆସୁଛି ବାକ୍ୟ ଗଠନ ଆସୁଛି ଆଉ କ'ଣ ଆସୁଛି ବିପଦ ଶବ୍ଦ ଆସୁଛି ଆଉ କ'ଣ ଆସୁଛି ଲିଙ୍ଗ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଆସୁଛି ତ ସୋ ମେନି ଭୋକାବୁଲାରିଜ୍ ଆର୍ ଦେୟାର୍ ଇନ୍ ହ୍ୱେନ୍ ୱି ଗୋ ଟୁ ଏକ୍ଜାମ୍ ତ ସେତେବେଳେ ଏତେ କିଛି ଧରାବନ୍ଧା ନଥିଲା ଲୋକ ସିମ୍ପଲି ଶୁଣୁଥିଲେ ଏବଂ ତା'ର ମିନିଂଟାକୁ ଯଦି ନ ବୁଝିପାରିଲେ ଅନ୍ୟଠୁ ବୁଝୁଥିଲେ ତ ବୁଝିଗଲା ପରେ ନିଜେ ମଧ୍ୟ ଗାଉଥିଲେ କେଉଁ ସିଚୁଏସନ୍ରେ କେଉଁ ଗୀତ ଗାଇବାକୁ ପଡ଼ିବ ଯେତେବେଳେ ସେ ବୁଝିଯାଉଥିଲେ ସେଇ ସିଚୁଏସନ୍ରେ ସେଇ ଗୀତ ଗାଉଥିଲେ ବୋଲେ ବିବାହ ସମୟରେ ଜଣେ ଯଦି ମରିଗଲା ଗୀତ ଗାଇବ ମରିଗଲା ସମୟରେ ଯଦି ବିବାହ ଗୀତ ଗାଇବ ତାହେଲେ ଲୋକଙ୍କ ମୁଖକୁ ଠିକ୍ ଶୁଭିବ କି ମନେକର ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ବିବାହ ଗୀତ ସିନ୍ଦୁର କିଣି ନେଲା ରେ ଝିଅକୁ ମୋର ବ୍ରାଇଡ଼ାଲ୍ ସଙ୍ଗ୍ ଆମେ ପଢ଼ିଲେ ଆଲୋଚନା କରୁଛେ ଆମେ ନୋଟ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଗ୍ଲୋସାରେ ମଧ୍ୟ ଏଇଟା ଆଲୋଚନା କରିବାର ଥିଲା ଆଗକୁ ଠିକ୍ ଅଛି ଏବେ କଥା ପଢ଼ିଛୁ ଯଦି ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଛେ ଯାହାକୁ ଇଂରାଜୀରେ ବ୍ରାଇଡ଼ାଲ୍ ସଙ୍ଗ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ମ୍ୟାରେଜ୍ ସଙ୍ଗ୍ ବିବାହ ଗୀତ ସିନ୍ଦୁର କିଣି ନେଲା ରେ ଝିଅକୁ ମୋର ଛଡ଼େଇ ନେଲା ମୋ ଠାରୁ ମୋ ଅଧିକାର ସିନ୍ଦୁର କିଣି ନେଲା ରେ ଝିଅକୁ ମୋର ଛଡ଼େଇ ନେଲା ମୋ ଠାରୁ ମୋ ଅଧିକାର ଏଇ ପଦେ କଥା ମୋର କରି କାନିରେ ଗଣ୍ଠି ତୋର ଏଇ ପଦେ କଥା ମୋର କରି କାନିରେ ଗଣ୍ଠି ତୋର ମାଲୋ ଯାହା ଶାଶୁ ଘର ବାହାଘର ନୁହେଁ ବାଲି ଘର ଶାଶୁ ଘର ନୁହେଁ ଖେଳ ଘର ବାହାଘର ନୁହେଁ ବାଲି ଘର ଶାଶୁ ଘର ନୁହେଁ ଖେଳ ଘର ଭଲ ଲାଗିଲା ନା ଲାଇକ୍ ନିଶ୍ଚୟ କରିବେ ସେୟାର ମଧ୍ୟ ନିଶ୍ଚୟ କରିବେ ସରି ନାହିଁ ଶୁଣନ୍ତୁ ଆଗକୁ ଛାଡ଼ି ଯାଆନ୍ତୁନି ତାହେଲେ ଇଏ ଥିଲା ବିବାହ ଗୀତ ଜଣେ ଯଦି ଲୋକ ମରିଯାଇଛି ସେଇ ବେଳରେ ଯଦି ଏଇ ଗୀତ ତୁମେ ଗାଇବ ସିନ୍ଦୁର କିଣି ନେଲାରେ ଝିଅକୁ ମୋର ଓକେ ବାହାଘର ନୁହେଁ ଏତେ ବାଲିଘର ଏ ଗୀତ ଗାଇବ ଯଦି ସେ ଲୋକମାନେ କ'ଣ କରିବେ ଟେଙ୍ଗା ଗୋଡ଼େଇ ଦେଇ ଗୋଡ଼େଇବେ ତୁମକୁ ପିଟିବାକୁ ଲୋକ ମରିଯାଇଛି ତୁ ବାହାଘର ନୁହଁ ଶାଶୁଘର ଗୀତ ଗାଉଛୁ ବୋଲେ କେଉଁ ସିଚୁଏସନ୍ରେ କେଉଁ ଗୀତ ଗାଇବାକୁ ପଡ଼ିବ ସେଇଟା ମଧ୍ୟ ବୁଝିବା ଦରକାର ବୁଝିକରି ସେ ସମୟରେ ଗାଇବା ଦରକାର ଠିକ୍ ଅଛି ହଁ ତାହେଲେ କେଉଁଠି ରହିଲା ଗାଡ଼ି ତ ଲୋକ ସେ ତ ଏଇ ଯେଉଁ ଗୀତର ଡିମାଣ୍ଡ ଏତେ ଦାବି ନଥିଲା ଯେ କ'ଣ କରିବା ପାଇଁ ସିମ୍ପ୍ଲିସିଟି ଭୋକାବୁଲାରୀ ଆଣ୍ଡ ଇମାଜିନରୀ ଆର୍ ଡ୍ରନ୍ ସିମ୍ପ୍ଲିସିଟି ମାନେ ସରଳତା ଏଠି ସରଳ ଭାବରେ ଶବ୍ଦ ସଞ୍ଜାହ ଖଞ୍ଜା ହେଇକିରି ଲେଖା ହେଇଥିଲା ଆପଣ ଯେଉଁ ଶୁଣିଲେ କ'ଣ କିଛି କଷ୍ଟ ଶବ୍ଦ ଅଛି କି ଆଧିରେ ଡିକ୍ସନାରୀ ଖୋଜିବାକୁ ପଡ଼ିବ କି ଅର୍ଥ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଯାହାଜ ବୁଲାଗଲା ସିନ୍ଦୁର କିଣି ନେଲାରେ ଝିଅକୁ ମୋର ଅର୍ଥାତ୍ ଝିଅ ବାହା ହେଇକିରି ଅନ୍ୟ ଘରକୁ ଚାଲିଯିବ ମୋ ଘରେ ରହିବନି ଛଡ଼େଇ ନେଲା ମୋ ଠାରୁ ମୋ ଅଧିକାର ବାପ ହିସାବରେ ଯେଉଁ ଅଧିକାର ଥିଲା ମୋର ଝିଅ ଘରେ ଥିଲା ବୋଲି ଅଧିକାର ଦେଖାଉଥିଲି ଝିଅ ବାହାରକୁ ପଡ଼ିଲା ଆଉ ଅଧିକାର ରହିଲା ନାହିଁ ବୁଝିଲ ତ ସିମ୍ପଲି ସରଳ ରହିଲା କିନ୍ତୁ ଆମେ ଯେଉଁ କବିତା ଏବେ ପଢ଼ୁ ତା'ର ମିନିଂ ଖୋଜିବାକୁ ପଡ଼ିବ ହଇ କି ଶବ୍ଦାର୍ଥ ଦେଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଅର୍ଥ କ'ଣ ଏତେ ସରଳ ଭାବରେ ଲେଖାଯାଉ ନାହିଁ କବିତା ଗୁଡ଼ିକ କିନ୍ତୁ ଆଗରୁ ଯେଉଁ ଲୋକବାଣୀ ଥିଲା ଲୋକ କଥା ଥିଲା ସରଳ ଏଭଳି ଭାବରେ ଥିଲା
ओके ताले जी सुनुला जी पढ़ुला एत डिमांड बा प्रेस दाबी नथिला वोकाबुलरी शब्द आम जो शब्द व्यवहार कले सरल शब्द आदर्श व्यवहार कराई एंड इमेजरी बोले आर ड्रोन फ्रॉम एवरीडे सीन्स बोले जो इमेजिन हूँ इमेजिन है कल्पना करवा इमेजिन रु इमेजरी है तो ये जो किसी कल्पनात्मक भाव में वर्णना कराला ता ड्रोन ड्रोन है ड्र र पास पार्टिसिपल ड्र ड्यू ड्रोन ड्र मान टाणी झिकवा ताले ए गुडा जो अणा जाइला एटे बुझे अणा जाइला फ्रम एवरीडे प्रत्येक दिन सीन्स प्रत्येक दिन दृश्य सामाजिक दृश्य एंड साइट्स किसी प्राकृतिक दृश्य एवं किसी सामाजिक दृश्य ए प्रत्येक दिन दृश्य को आखिगार रखिकी ये गीत सब संरचना कर सरोजिनी नायडू हाज कैप्चर्ड कैप्चर पास्ट पार्टिसिपल पास्ट टेंस कैप्चर कैप्चर्ड कैप्चर्ड तो कैप्चर मैंने ग्रहण करवा धरी नवा धरी रखा तो सरोजिनी नायडू धरी ऑल दिस क्वालिटीज अर्थात तांकर यही सब गुणावली थिला ऑफ ट्रेडिशनल फोक पोएट्री ताले जो पारंपरिक भाव में लोकगीत जो जो गुणावली सब जमी सरल शब्द व्यवहार कराइव वास्तव जीवन रहा दर्शाऊ थो किसी नीतिवाणी दर्शाऊ थो हाँ डिक्शनारी खोजा पड़ मानी सहजे बुझी हो थो तो यही सब गुण पाखे अर्थात से कवित सब व्यवहार करा जाएची इन दिस पोएम यही कवित आर प्रेजेंटेड उपस्थापन करा जाएची द वॉयस ऑफ ए मदर जने मार कथा वॉयस माने स्वर ये बुझाऊँ कथा अर्थात जने माँ निज अंतर कथा अंतर वेदना प्रकाश करुची क्या आगे मदर प्लीडिंग विथ हर डॉटर तार झी आगे डॉटर तार झी आगे से प्लीड माने प्रशंसा करवा सपक्ष कह तो ये प्लीडिंग मान बुझाऊँ कौन सपक्ष जुक्ति प्रदान करवा क्या सपक्ष से जुक्ति प्रदान करवाह सपक्ष जुक्ति प्रदान करुच्चे बह तू करवा उचित सांसारिक सुख ये भाव में बहुत कले मिली था कि झील कौन करवाह नक घर छाड़ जावाई चलती मानने बाहर कि माँ तक बह सपक्ष जुक्ति उपस्थापन करुचे है विथ हर डॉटर टू वेट अपेक्षा करने को फापी हर बाइटेड बोले हूँ बह निमंते कथा दे व्यक्ति बोले झील कथा दे बह आयोजन करा कि कथा दे बह करवाह दिन घर झटी चलने को बाहर तो कथा दे व्यक्ति को अपेक्षा करने को माँ जुक्ति बाढ़ुची टू आरइव आरइव मैंने पहुँच अर्थात जहाँ तू कथा देवाह से आसिक पहुँचु अपेक्षा कर जाऊ कड़े बाहर की एंड दैट ऑफ द डॉटर एवं से जो झील तार हुईसेस जे इच्छा प्रकाश करुची टू रन ऑफ अनदर फ्रेजल भर आउ गोटे फ्रेजल भर तो रन ऑफ वाला हूँ कौन टू लिव समवन और समवेयर सडनली हठात क्या छाड़ चली जावा हठात को तुम गोटे स्थान अच से स्थान छाड़ी चल जावा टू रन ऑफ टू द फॉरेस्ट तो हठात ये जो बह छाड़ी करी बाहर छाड़ी चल जाए जंगल को एंड रिमेन ए चाइल्ड एवं बह नक से अविवाहित झील हो इच्छा प्रकाश कर तो ये थिला ई अबाउट द पोएम आशा करे भल लगे एवं आलोचना करवा नोट्स एंड ग्लोसरी एफ ये शेष करवा बाकी कविता आलोचना करवा नेक्स्ट एपिसोड रे नेक्स्ट पार्ट रे तो नोट्स फर्स्ट रहा हनी चाइल्ड मीनिंग आम आलोचना करे इंग्लिश टू इंग्लिश आलोचना करे द मदर आड्रेस द गर्ल अफेक्शनेटली आड्रेस बोले संबोधन करवा ये भर्ब यूज कराई आड्रेस बोले आम ठिकना बोली जाऊे तो ये क्रिया रूपे व्यवहार कराई भर्ब रूपे बोले संबोधन करवा माँ संबोधन करुच्ची झील को अफेक्शनेटली अफेक्शन रहा अफेक्शनेटली अफेक्शन अर्थ हो स्नेह अफेक्शनेटली है स्नेह सहकारे तो स्नेह सहकारे माँ जमी बापरे धनरे माँ यह संबोधन कर पिता माता मान तो से भाई संबोधन से कर स्नेह हनी चाइल्ड कहकर ओके देन ब्रिज बोले पवन विंज अनदर सिंगल वर्ड मध्य परीक्षा आसी तो आम सिंगल वर्ड यहाँ को नोट्स नोट्स एंड ग्लोसरी को सिंगल वर्ड बोली आम धरीपर ब्रिज जहाँ विन्स प्रति तार
सिनोनिम प्रतिशब्द मध्य सिमिलर वर्ड बोली मध्य धरि परबा ब्रिजा विंड से ओके गोल्डन ग्रेन बोले ग्रेन बोले शस्य गोल्ड होला गोल्डन गोल्डन गोल्ड होला सुना गोल्डन होला सुवर्ण सुवर्ण शस्य माने उत्तम खाद्य डेलिकेट डिशेस डेलिकेट बोले स्वादिष्ट डिशेस माने जो तैयारी करा दे खाइबा पई तैयारी करा दे पदार्थ बा भोजन माने ओके तो डेलिकेट डिशेस बोले स्वादिष्ट भोजन स्वादिष्ट पदार्थ देन चंपा चंपा गोटे फुलर ना आम जानचे चंपा फुल शिवजी पाखे लगी था कोयल बोले ए सॉन्ग बर्ड गोटे गीत गाउथिबा पक्षी ब्लैक इन कलर जहाँ रंग हूँ कला एवं आम अनुमान कर पार्थिबा किए गई था किए गई था हाँ कोयली यस यू आर राइट तो कोयल बोले है कोयली देन ब्राइडल सॉन्ग बोले मैरिज सॉन्ग विवाह समय जो गीत गान कराए थे जमी आम पूर्व गाइले सिंदूर किणी नेला रे झी कुमर ओके देन क्राडल सॉन्ग बोले लुल्लावाय बोले छोट पिला को सानो पिला को माँ सुहाइवा समय जो गीत गाई था जथा आम गाई ना दी धाड़ी धोरे बाइया धो धोरे बाइया धो धोरे बाइया धो धोरे बाइया धो जेऊ कियारी रे गहळो मांडिया से कियारी रे सो जेऊ कियारी रे गहळो मांडिया से कियारी रे सो धोरे बाइया धो धोरे बाइया धो धोरे बाइया धो धोरे बाइया धो जेऊ कियारी रे गहळो मांडिया से कियारी रे सो जेऊ कियारी रे गहळो मांडिया से कियारी रे सो ओके भल लागला ताल टिके हो ओके इथा लिखी थिला होछ कोन लुल्ला बाय क्राडल सॉन्ग छोट शिशु को पिठी थापड़े की माँ सुहाइवा समय गीत गाई था ओके देन ब्राइडल रोस ब्राइड रू है ब्राइडल ओके ब्राइड बोले कन्या जी विवाह रेडी थाए ब्राइड होला ब्राइडल रोस अर्थ कौन कौन वेडिंग ड्रेस विवाह समय जो कपड़ा पिंधि था कन्या माने तथा जो कमला और नाली रंग सॉरी हलदी आ कमला रंगर जो तुम बुझी पार्थ मुझे कह बह समय जो ड्रेस पिंधि गला देन कैरेन्स बोले रिदिम बोले पेस बोले गीत समय रे जो आम उदाहरण दवा मनकर फास्ट रहा धो रे बाइया धो आम गाँच ना भल लगे शुणा को जदि फास्ट मनकर स्लो रहा धोटा लास्ट को हाई रहा शुणा भल लगे कि धोरे बाइया धो जो कियारी रे गोल मांडिया से कियारी रे सो बोले कौटी फास्ट रु हूँ लो साउंड है लास्ट आड़ की हाई साउंड हो फास्ट रु स्लो रे लास्ट को ऊपर उठी हूँ तेणु ये है रिदिम आउ पेस पेस मान जो स्पेस गोटे शब्द आउट शब्द मध्य जो गैप दैट इज स्पेस एंड देन रिदिम बोले जो करो धोर भाया धो जो कियारी गहल मांडिया से कियारी सो बोले धो सो कौन पड़ला ताल पड़ला ना नहीं ठीक ना नहीं जमी आम कहे ओडिया बा इंग्लीश रे राइमिंग वर्ड्स प्रत्येक जो कवितार से सब राइमिंग वर्ड्स आकार रे लिखा हो कविता शुणापी से भल लगे ठीक अच्छे बुझे एथर कैडेंस ओके लाफ्टर ऑफ सन सन मान जान सूर्य एस यू एन सन एस ओ एन सन बोले पु एस यू एन सन बोले सूर्य लाफ्टर बोले लाफ रहा लाफ्टर लाफ मैंने हसवा आम जानचे हस क्रिया हेल्ले हसवा लाफ्टर ऑफ सन माने ये उज्जवल सूर्य लाफ्टर ऑफ सन कि तार अर्थ हूँ कौन ये कवित हैप्पीनेस बोले खुशी प्लेजर बोले आनंद ऑफ लिविंग बोले सांसारिक जीवन आनंद ओके लाफ्टर ऑफ सन बुझे हाँ सांसारिक जीवन आनंद देन विंड ऑफ डेथ विंड माने पवन डेथ माने मृत्यु तो ये बुझे कौन लॉस बोले क्षति और सरो बोले दुख बोले सांसारिक जीवन दुख
ओके लाफ्टर ऑफ सन बोले संसार जीवन सुख व आनंद एंड विंड ऑफ डेथ बोले संसार जीवन दुख बा प्रथम लास्ट दुख कौन शेष दुख मृत्यु नेक्स्ट फॉरेस्ट नोट्स बोले म्यूजिक ऑफ नेचर बोले प्रकृतिर जो म्यूजिक मैं कौन गान अर्थात प्रकृतिर आनंद ठीक अच्छे सरगला कि ओके सरगला नोट्स एंड ग्लोसरी तो जदि आपण मैंने गार्डियंस ताहले निश्चय अन्य गार्डियंस को शेयर करेंगे कारण यहाँ दशम श्रेणी पिलामानंकर निहाती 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 कामरे आसिबो जदि तुम्हें स्टूडेंट्स डाउनलोड करिया को रखिबो परवर्त पर्यायर परीक्षा को जो रिविजन तुम्हें करिबो सेटा निश्चय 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 कामरे आसिबो तेणु शेयर आम निश्चय करिबा भल तो निश्चय लगे लाइक निश्चय।